तो ये पार्क सता रहा है सरदार को साइकिल से। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कुशल फन ब्लॉग। ये देखो पार्क टाइम पास कर रहा है साइकिल पे, स्टंट फंड मारता है गाइस ये देखो स्टंट मारता है। देखो अभी वापस मारेगा वो। ये देखो क्या कर रहा है, ये देखो साइकिल पे खड़ा रह रहा है। अभी देखो कौन आ गया, सार्थक मोहन। कैसे हो सार्थक मोहन? कैसे? हाँ, मैं डोरेमोन और ये सार्थक मोहन। गाइस सार्थक है ना आज अपनी नई साइकिल लेने जा रहा है, पर उससे पहले जो उसकी जो पुरानी साइकिल है ना, उसमें से क्या आता है सार्थक? आवाज आता है जैसे कुशाल भैया की होती थी वैसे है। मेरी साइकिल कभी देख लिया आपने? ये देखो देखो इसकी बैट भी बहुत खतरनाक है। हाँ, मेरी स्कूटी में जो आवाज़ आता है वैसे। तो देखेंगे इसकी साइकिल। और नई साइकिल भी लाओगे ना आप? नई साइकिल है कि पुरानी रिपेयर करके? पप्पा की कोई तो भी बुला रहे आपको। देखो कैसा राउंड मार रहा है। देखो सार्थक, क्या आपको मस्कीटो काटा ही बोलते हो? किधर देखो उसका हाथ लाल लाल गिर गया एकदम। तो ये पार्क सता रहा है सार्थक को साइकिल से। ये भाई ओहो, सार्थक तो एक हाथ से साइकिल भी उठा देता है। देखो ये लात वात दे रहा है ये भाई। तो गाइस अभी सार्थक ना उसकी साइकिल की हालत बताने जा रहा है। सार्थक, अभी ये साइकिल नई साइकिल आएगी तो पुरानी चलाओगे कि नहीं? चलाओगे कि उड़ाओगे कि भगाओगे? इसको भाई उससे स्टंट करूंगा, उसके बाद नॉर्मल होगी। आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है? GT 650। कौन सा? GT 650। ओके, रॉयल इनफील्ड। ओके, आपने धूम पिक्चर देखा है कि नहीं? नहीं देखा रहेगा। नहीं तो पहले ये ड्रीम बाइक थी, वो पापा ने ले ली। हाँ, बाद में GT 650 हो गई। नहीं तो आप हायाबुसा बोलते। ये देखो ये किसका है भाई? ये किसका नया है? ये देखो साइकिल सार्थक की। ये मेरी GT 650। बोल रहे इसमें से आवाज आ रहा है, घर घर घर। ये चल रही कि नहीं सार्थक? किधर आ रहा है आवाज? ये देखो कटवट में। ये आराम से अरे देखो कैसा आवाज आ रहा है। देखो ये देखो ऐसा लग रहा है कि साइकिल पाद रहा है। ये देखो कैसा घर घर आवाज आ रहा है। अरे भाई साहब रुक। ओ भाई साहब, सारा क्यों आवाज आ रहा है ऐसा? ब्रेक का कुछ इश्यू है ना, कि ये फाट मार रहा है ज़्यादा खाना खा लिया तो। वापिस आवाज कर रहा है। हाँ, पादने का आवाज। रुक गया। गाइस ये देखो सार्थक को क्या मिला सार्थक? बैटरी किधर से मिला? नीचे गिरा हुआ था। अभी इसका क्या करोगे? देख रहा हूँ, छीन के देख रहा हूँ। आपको पता है कि कैसे पता चलता है कि बैटरी चालू है कि नहीं? पता है कि नहीं? वायर लगा के देखो। नहीं, चाट के। तो गाइस ये देखो सार्थक की बैटिंग फुल फॉर्म में। अरे आउट हो गया। तो गाइस अभी मैं मेरा चाय वाला नाश्ता करूंगा। क्या मिड डे क्या बोलते हैं उसको? अभी लंच के बीच में वाला स्नैक करूंगा। तो पूरा वीडियो देखना गाइस। तो गाइस ये मेरे मम्मी ने छोटे छोटे नन्हे डोसे बनाए हैं, मसाला डोसा इसमें छोटा छोटा। तो मैं भी खाऊंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। केचप भी है। लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर दो, पूरा चैनल देखो और बाय।